हेलो एस, क्या आपके मोबाइल में भी यह प्रॉब्लम आ रही है? अगर आप अपने स्क्रीन रिकॉर्डर को ऑन करते हैं तो उसमें आपकी वॉइस ही नहीं आती। चलिए मैं आपको बताता हूँ इसका सॉल्यूशन क्या है। उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली यहाँ पर आपको आ जाना है और अपने स्क्रीन रिकॉर्डर पर टैप करना है। टैप करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है, सेटिंग पर यहाँ पर आपको कोने में लोगो मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर साउंड सोर्स पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको माइक पर क्लिक कर देना है। यहाँ से आपकी प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी।